हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कुलचे। यहाँ पे ले लिए ये 500 ग्राम मैदा और इनमें हम लेंगे दही। दही ज्यादा मात्रा में लेंगे और यहाँ पे लेंगे हम बटर। तो बटर भी हम भर के करीब 1 चम्मच बटर। यहाँ पे लेंगे हम नमक स्वाद अनुसार और सबको हम अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ पे लेंगे हम बेकिंग सोडा चुटकी भर और गुनगुना पानी थोड़ा थोड़ा करके हम डो लगा लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से देखिए हम डो लगा रहे हैं। थोड़ा सा लिए बटर को हम इस तरह से लगा देंगे और स्टफिंग करेंगे। आलू का चोखा है, पूरी मेथी, थोड़ा सा कलौंजी, थोड़ा सा हरा धनिया और सबको हम बेल लेंगे। तवे पर थोड़ा सा पानी छिड़केंगे, उसके बाद हम डाल देंगे पकने के लिए। तो इस पे हम बटर लगाएंगे। कुलचा बनकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी प्याज मिर्ची के साथ खाइए, एंजॉय कीजिए।